आपके पास इन्फिनिक्स हॉट 60 सीरीज़ का कोई सा भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप टच साउंड एंड वाइब्रेशन की सेटिंग कैसे कर सकते हैं, आप कुछ भी स्क्रीन पे टच करते हैं, तो आपको आवाज़ आती है, बैक भी करते हैं तो भी आवाज़ आती है यहाँ पे। देख सकते हैं आवाज़ आ रही है। तो आप इसको कैसे कर सकते हैं, तो सबसे पहले सेटिंग के ऑप्शन पे जाएँगे, साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको साउंड के ऑप्शन पे जाना है एंड टच साउंड को यहाँ से आप इनेबल कर देंगे। तो क्या होगा कि आप कहीं पे भी आप टच करेंगे तो साउंड्स आएगा। देख सकते हैं, कोई सा भी ऐप भी खोलेंगे तो भी साउंड आएगा। इस टाइप से। अगर आपको इसको टर्न ऑफ करना है या आपको ज़्यादा वियर्ड सा लगता है टच करने पे साउंड आता है, तो आप इसको टर्न ऑफ भी कर सकते हैं। सेटिंग के ऑप्शन पे ही जाएँगे, साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। साउंड के ऑप्शन पे जाके यहाँ से आप टच साउंड को बंद कर लेंगे, तो अब आपकी यहाँ पे आवाज़ नहीं आएगी, कहीं पे भी आप टच करेंगे तो। कोई सा ऐप भी खोलेंगे तो भी यहाँ पे आवाज़ नहीं आएगी। तो इस टाइप से यहाँ से आप इसकी सेटिंग कर लेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।